एक छोटे से गांव में एक बहुत बड़ा और मेहनती तोता रहता था। गांव वाले ठंड में दूर दूर चलकर काम पर जाते थे। यह देखकर बड़े तोते को सबकी तकलीफ समझ आई। एक सुबह वह पहाड़ों की बर्फ लेकर आया और अपने पंखों से गढ़कर एक चमचमाती बर्फ की बाइक बना दी। बाइक इतनी मजबूत थी कि गांव वाले उस पर रोज आसानी से काम पर जाने लगे। सबने खुशी से कहा, हमारा तोता सबसे बड़ा मददगार है। और बड़ा तोता खुश होकर मुस्कुराया।